अगर आप खांसी की समस्या से बहुत ज्यादा परेशान हैं, खासतौर से रात में खांसी बहुत ज्यादा आती है, तो पानी में थोड़ी सी हींग पीस लें और इसको छाती पर अच्छी तरह से लगा के छाती को कपड़े से ढक दें, कपड़े पहन लें। ऐसा 1-2 दिन करिए, आपका कफ कम हो जाएगा और खांसी की समस्या दूर हो जाएगी। अब जान लेते हैं दिनांक 2 जनवरी 2024 दिन मंगलवार का सक्सेस मंत्र क्या है।